बिल्ली मिस्टर विस्कर्स अपने पसंदीदा गद्दे की रखवाली करते हुए राजा की तरह इतराती फिरती थी। कुत्ते ब्रूनो को हड्डियों से ज्यादा उसी गद्दे की चाहत थी। एक दिन ब्रूनो ने एक अदृश्य चूहे को देखने का नाटक किया। मिस्टर विस्कर्स पूरी तरह से शिकारी की तरह उछल पड़े, लेकिन उन्हें एहसास हुआ कि वहां कुछ भी नहीं है। ब्रूनो शांति से गद्दे पर बैठ गया, पूंछ हिला रहा था। मिस्टर विस्कर्स ने आह भरी, ब्रूनो की पीठ पर चढ़ गए और कहा, ठीक है, हम बांट लेते हैं। और वे साथ में सो गए।